रेगिस्तान की सुनहरी रेत पर जहां हवा के झोंके भी कहानियां सुनाते हैं, वहीं जन्मी थी एक ऐसी प्रेम कथा जो सदियों बाद भी राजस्थान की मिट्टी में गूंजती है। यह कहानी है राजकुमार ढोला और राजकुमारी मारवण देवी, यानी हमारी प्यारी मारू की। बहुत समय पहले मारवाड़ के राजा पिंगल देव की पुत्री थी मारू, रूपवती, बुद्धिमान और संगीत में निपुण। उनका विवाह हुआ नारवर के राजकुमार ढोला से। विवाह के समय दोनों बहुत छोटे थे और शादी के बाद ढोला अपने राज्य लौट गए। समय बीतता गया। ढोला अपने राज्य की जिम्मेदारियों में ऐसे उलझे कि उन्हें अपने बाल्यकाल का विवाह याद भी न रहा। पर उधर मारू ने ढोला को कभी नहीं भुलाया। हर शाम वो अपने महल की ऊंची मीनार पर चढ़कर पश्चिम की ओर देखती, जहां रेत के पार कहीं नारवर था। वो अक्सर हवा से कहती, अगर मेरे ढोला तक पहुंचो तो कहना मारू अब भी उसी की प्रतीक्षा में है। सालों बीत गए। एक दिन जब मारू का धैर्य टूटने लगा, तब उसने संदेश भेजने का निश्चय किया। उसने एक विश्वसनीय कबूतर को चुना, उसके पैरों में अपने प्रेम का पत्र बांधा और कहा, उड़ जा प्यारे पंछी, मेरे ढोला तक पहुंच जा। वो कबूतर लंबी यात्रा के बाद नारवर पहुंचा और ढोला के महल की खिड़की पर आ बैठा। ढोला ने जब पत्र पढ़ा तो उनका हृदय कांप उठा। पत्र में लिखा था, प्रिय ढोला, शायद तुम भूल गए हो, पर मैं अब भी तुम्हारी हूं। मेरी आंखें हर दिन तुम्हारी राह देखती हैं। यह पढ़कर ढोला की आत्मा हिल गई। वो तुरंत यात्रा की तैयारी करने लगे। उनका मित्र सारंगा भी साथ था। दोनों ऊंटों पर सवार होकर चल पड़े। रेगिस्तान की तपिश, तूफान और लंबी दूरी के बावजूद उनके कदम नहीं रुके, क्योंकि उन्हें अपने प्यार से मिलने की लालसा थी। कई दिनों की कठिन यात्रा के बाद ढोला अंततः मारवाड़ पहुंचे। महल के आंगन में जब मारू ने उन्हें देखा तो आंसू अपनी जगह से बह निकले। ढोला ने कहा, मारू, देर हो गई, पर अब कभी जुदा नहीं होंगे। मारू मुस्कुराई, तुम आए, यही मेरे जीवन की सबसे बड़ी खुशी है। दोनों ने प्रेम का वचन लिया और नारवर लौटने की तैयारी की, लेकिन किस्मत को कुछ और मंजूर था। रास्ते में उमर सोमरा नाम का राजा मिला, जो मारू की सुंदरता की चर्चा सुन चुका था। वो मारू को पाना चाहता था। उसने दोनों को रोक लिया और मारू को अपने साथ ले जाने की कोशिश की। ढोला ने तलवार खींच ली। रेत के मैदान में भयंकर युद्ध हुआ। धूल उड़ती रही, ऊंटों की टापें गूंजती रहीं और ढोला ने साहस से उमर सोमरा को पराजित कर दिया। मारू दौड़कर ढोला के गले लग गई। अब दोनों ऊंट पर सवार होकर रेगिस्तान के पार लौटने लगे। डूबते सूरज की लालिमा में दोनों की परछाई रेत पर फैली, मानो खुद रेत भी उनके प्रेम को प्रणाम कर रही हो। कहते हैं, जब ढोला और मारू एक साथ रेत में खो गए तो आसमान से फूल बरसने लगे और हवाओं में प्रेम की खुशबू घुल गई। आज भी राजस्थान के लोकगीतों में गाया जाता है, ढोला मारू रा देश में प्रेम अमर रहियो सांझ। यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्चा प्रेम कभी हारता नहीं। वो समय, दूरी और मृत्यु से भी परे होता है। अगर आपको ढोला मारू की यह अमर प्रेम गाथा पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि ऐसी ही राजस्थान की ऐतिहासिक प्रेम कहानियां आप तक पहुंचती रहें। जय राजस्थान।